नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे एस्टिवेशन। ये एस्टिवेशन होता क्या है? एक मोड ऑफ अरेंजमेंट ऑफ सेपल एंड पेटल्स इन अ फ्लोरल बर्ड इज नोन एज एस्टिवेशन। अब इसको हिंदी में समझते हैं कि एस्टिवेशन होता क्या है। हमारे जो सेपल्स होते हैं और जो हमारे पेटल्स होते हैं वो एक फ्लावर में या फ्लावर बर्ड में किस तरीके से अरेंज हैं, इसको हम लोग कहते हैं एस्टिवेशन। तो जो हमारा एस्टिवेशन होता है वो 4 तरीके का होता है। फर्स्ट हमारा होता है वेलवेट, सेकंड होता है ट्विस्टेड, थर्ड होता है इम्ब्रिकेट, फोर्थ वेक्सिलरी। जो वेलवेट एस्टिवेशन होता है उसका एग्जाम्पल है केलोट्रोपिस। इसकी ट्रिक है वी सी, हमने देखा। वी से वेलवेट, सी से केलोट्रोपिस। सेकेंड है हमारा ट्विस्टेड। जो ट्विस्टेड है उसका एग्जाम्पल है लेडी फिंगर, चाइना रोज, कॉटन। इसके लिए ट्रिक है ट्विस्टिंग लेडीज चाइना में कॉटन ग्रो करती हैं। ट्विस्टिंग लेडीज चाइना में कॉटन ग्रो करती हैं। ट्विस्टिंग से ट्विस्टेड, लेडीज से लेडी फिंगर, चाइना से चाइना रोज और कॉटन से कॉटन। नेक्स्ट हमारा है इम्ब्रिकेट। इम्ब्रिकेट में 2 एग्जाम्पल्स कैसिया, गुलमोहर। ट्रिक याद करने की, आई सी गुलमोहर, आई सी गुलमोहर। सी से कैसिया, गुलमोहर से गुलमोहर। नेक्स्ट हमारा है वेक्सिलरी। वेक्सिलरी के 2 एग्जाम्पल्स बीन एंड पी। इसकी ट्रिक है याद करने की, प्ले वेरी बिग। प्ले से पी और बिग से बीन, वेरी ऐसे लगाया है, या फिर इसको प्ले बिग से भी हम लोग याद कर सकते हैं। जो वी है, हाँ सॉरी, जो वी है ये हमारा वेक्सिलरी के लिए है, ठीक है। तो वी से हम लोग वेक्सिलरी, प्ले से पी और बिग से बीन। फिर से रिवाइज करते हैं, एस्टिवेशन क्या होता है? सेपल्स और जो पेटल्स का मोड ऑफ अरेंजमेंट होता है उसको हम लोग कहते हैं एस्टिवेशन, जो कि 4 तरीके का होता है, वेलवेट, ट्विस्टेड, इम्ब्रिकेट, वेक्सिलरी। वेलवेट का एग्जाम्पल है कैलोट्रोपिस। इसकी ट्रिक है याद करने की, हमने देखा, वी सी। ट्विस्टेड में लेडी फिंगर, चाइना रोज, कॉटन। ट्विस्टिंग लेडीज चाइना में कॉटन ग्रो करती हैं। इम्ब्रिकेट में कैसिया, गुलमोहर, आई सी गुलमोहर। वेक्सिलरी में बीन, पी। इसकी ट्रिक प्ले वेरी बिग। प्ले से पी, वेरी से वेक्सिलरी और बिग से बीन। अब हम लोग पढ़ेंगे एंड्रोशियम के बारे में। मैंने बताया था कि जो एंड्रोशियम होता है और जो गाइनोशियम होता है वो हमारे किसी भी फ्लावर के नेसेसरी पार्ट्स होते हैं। तो जो हमारा एंड्रोशियम होता है वो स्टेमन से मिलके बना होता है। जो एंड्रोशियम है वो स्टेमन से मिलके बना होता है। स्टेमन क्या होता है? स्टेमन मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है किसी भी फ्लावर का। अब ये जो स्टेमन है ये 2 तरीके से हो सकते हैं। अगर ये स्टेमन पेटल्स के साथ अटैच है तो इसको हम लोग कहते हैं एपीपेटलस, और अगर यही स्टेमन हमारे पेरियंथ के साथ अटैच है तो इसको हम लोग कहते हैं एपीफाइलस। एपीपेटलस जब स्टेमन पेटल के साथ अटैच होगा, इसका एग्जाम्पल है ब्रिंजल। एपीफाइलस जब स्टेमन पेरियंथ के साथ अटैच होगा, इसको हम लोग कहते हैं एपीफाइलस, और इसका एग्जाम्पल है लिली। नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे कि अगर ये स्टेमन्स यूनाइटेड हैं या फिर फ्री हैं। तो अगर स्टेमन्स जो हैं हमारे वो एक बंडल में प्रेजेंट हैं तो इसको हम लोग कहते हैं मोनोएडल्फस। अगर हमारे यही स्टेमन्स 2 बंडल में प्रेजेंट हैं तो इनको हम लोग कहते हैं डाइएडल्फस, और अगर ये मोर देन 2 बंडल्स में प्रेजेंट हैं तो इसको हम लोग कहते हैं पॉलीएडल्फस। तो हमारा जो मोनोएडल्फस है उसका एग्जाम्पल है चाइना रोज, डाइएडल्फस का पी, और पॉलीएडल्फस का हमारा एग्जाम्पल है सिट्रस। नेक्स्ट एक नोट करने वाला पॉइंट है इसमें कि ये जो हमारा स्टेमन होता है, ये जो हमारे फिलामेंट्स होते हैं, ये जो फिलामेंट की लेंथ होती है वो किसी किसी फ्लावर में, एक ही फ्लावर में अलग अलग लेंथ के फिलामेंट्स पाए जाते हैं। तो ऐसे जो हमारे फिलामेंट्स होते हैं वो साल्विया में पाए जाते हैं और मस्टर्ड के प्लांट में पाए जाते हैं। एक बार फिर से इसको रिपीट कर देते हैं कि जो फिलामेंट्स होते हैं वो अलग अलग लेंथ के एक ही फ्लावर में अलग अलग लेंथ के पाए जाते हैं।
तो ऐसे का एग्जाम्पल है साल्विया एंड मस्टर्ड। एक बार फिर से हम लोग रिवाइज करते हैं। हमारा जो एंड्रोशियम होता है ये स्टेमिन से मिलके बना होता है। जो स्टेमिन होते हैं वो किसी भी फ्लावर का मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है। ये स्टेमिन दो तरीके से होते हैं, या स्टेमिन अगर स्टेमिन पेटल से अटैच है तो इसको कहते हैं एपीपेटलस। अगर यही स्टेमिन पेरियांस से अटैच है तो इसको हम लोग कहते हैं एपीफाइलस। एपीपेटलस का एग्जाम्पल है ब्रिंजर और एपीफाइलस का एग्जाम्पल है लिली। अब ये जो हमारे स्टेमिन है अगर वो एक बंडल में प्रेजेंट है तो इसको हम लोग कहते हैं मोनोएडल्फस। अगर ये दो बंडल में प्रेजेंट है तो इनको हम लोग कहते हैं डाईएडल्फस। और अगर दो से ज़्यादा बंडल में प्रेजेंट है तो इसको हम लोग कहते हैं पॉलीएडल्फस। मोनोएडल्फस का एग्जाम्पल है चाइना रोज, डाईएडल्फस का एग्जाम्पल है पी और पॉलीएडल्फस का एग्जाम्पल है सिट्रस। एक ही फ्लावर में अलग अलग लेंथ के फिलामेंट्स पाए जाते हैं। इनका एग्जाम्पल है साल्विया और मस्टर्ड। अब हम लोग पढ़ेंगे गाइनोशियम के बारे में। जो हमारा गाइनोशियम होता है ये भी हमारा एक फ्लावर का नेसेसरी पार्ट होता है। ये जो गाइनोशियम होता है ये फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है किसी भी फ्लावर का, और ये एक या एक से ज़्यादा कार्पल्स से मिलके बना होता है। अब ये जो हमारा कार्पल होता है उसका हम लोग स्ट्रक्चर देखते हैं। तो ये जो हमारा कार्पल होता है वो तीन चीज़ों से मिलके बना होता है। पहला होता है स्टिग्मा, देन स्टाइल और देन ओवरी। तो ये जो हमारा स्टिग्मा होता है ये सबसे ऊपर वाला जो पोर्शन हमें दिखाई दे रहा है ये वाला जो हमारा पोर्शन है इसको हम लोग कहते हैं स्टिग्मा। ये जो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है इसको हम लोग कहते हैं स्टाइल, और ये जो होता है ये वाला स्वोलन स्ट्रक्चर इसको हम लोग कहते हैं ओवरी। तो हमारे तीन पार्ट्स हो गए, एक कार्पल के, स्टिग्मा, स्टाइल एंड ओवरी। ठीक, अब हम लोग नेक्स्ट पढ़ते हैं कि ये जो कार्पल्स हैं अगर ये कार्पल्स फ्री हैं तो इसको हम लोग कहते हैं एपोकार्पस, और इसका एग्जाम्पल है लोटस और रोज। और यही कार्पल्स अगर फ्यूज़ हैं तो इसको हम लोग कहते हैं सिनकार्पस, और सिनकार्पस का हमारा एग्जाम्पल है मस्टर्ड एंड टोमेटो। ओके, अब फिर से एक बार देखते हैं गाइनोशियम। गाइनोशियम जो फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है इसको हम लोग कहते हैं गाइनोशियम, जो कि एक या एक से ज़्यादा कार्पल से मिलके बना होता है। कार्पल का स्ट्रक्चर देखते हैं। कार्पल तीन पार्ट्स में मेजरली डिवाइड होता है, स्टिग्मा, स्टाइल एंड ओवरी। देन ये जो हमारा कार्पल होता है ये दो तरीके से पाया जाता है। एक होता है फ्री फॉर्म जिसका एग्जाम्पल है लोटस एंड रोज, और इसको हम लोग कहते हैं एपोकार्पस। और अगर यही कार्पल्स फ्यूज्ड फॉर्म में है तो इसको हम लोग कहते हैं सिनकार्पस, जिसका एग्जाम्पल है मस्टर्ड एंड टोमेटो। स्ट्रक्चर को एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। ये होता है हमारा स्टिग्मा, ये बीच वाला स्टाइल, और ये हमारा होता है ओवरी। जो स्टिग्मा होता है इसको कहते हैं ये लैंडिंग प्लेटफॉर्म होता है पॉलिन ग्रेन्स का। जितने भी पॉलिन ग्रेन होते हैं वो कहाँ पे आते हैं, इसी स्टिग्मा पे आते हैं। ये हमारी ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर जो होता है ये हॉलो ट्यूब होता है जिसको हम लोग कहते हैं स्टाइल, और ये जो स्वलन पार्ट होता है इसको कहते हैं हम लोग ओवरी। अब एक जो ओवरी होती है उसके अंदर एक या एक से ज़्यादा ओव्यूल्स होते हैं जो कि प्लेसेंटा के थ्रू कनेक्टेड होते हैं। ये नोट करने वाली बात है कि जो ओवरी होता है उसके अंदर मोर देन वन ओव्यूल होते हैं, एक से ज़्यादा ओव्यूल होते हैं जो कि कनेक्टेड होते हैं प्लासेंटा के थ्रू। अब हम लोग पढ़ेंगे प्लासेंटेशन क्या होता है। हम लोगों ने बताया कि ओवरी के अंदर क्या होते हैं, ओव्यूल्स होते हैं। तो इन्हीं ओव्यूल्स का अरेंजमेंट को हम लोग कहते हैं प्लासेंटेशन। ये जो ओव्यूल्स हैं वो किस तरीके से अरेंज हैं, इसी अरेंजमेंट को हम लोग कहते हैं प्लासेंटेशन। ये जो प्लासेंटेशन होता है ये 5 टाइप्स का होता है। पहला होता है मार्जिनल, दूसरा होता है हमारा एक्साइल, तीसरा होता है हमारा पेराइटल, देन फ्री सेंटल, और फिफ्थ होता है हमारा बेसल। जो मार्जिनल होता है उसका एग्जाम्पल है पी, एक्साइल का एग्जाम्पल है चाइना रोज, टोमेटो एंड लेमन, पेराइटल का एग्जाम्पल है मस्टर्ड, आर्जिमोन, फ्री सेंट्रल का एग्जाम्पल है डायंथस प्राइमोस, और हमारे बेसल का एग्जाम्पल है सनफ्लावर एंड मेरीगोल्ड। फिर से रिवाइज करते हैं कि प्लेसेंटेशन क्या होता है। ओव्यूल्स का अरेंजमेंट एक ओवरी में, इसको हम लोग कहते हैं प्लेसेंटेशन।
हमारा जो प्लेसेंटेशन होता है वो 5 टाइप्स का होता है, मार्जिनल, एक्साइल, पेराइटल, फ्री सेंट्रल एंड बेसल। मार्जिनल का एग्जाम्पल है पी, एक्साइल का एग्जाम्पल है चाइना रोज, टोमेटो एंड लेमन, पेराइटल का एग्जाम्पल है मस्टर्ड, आर्जिमोन, फ्री सेंट्रल का एग्जाम्पल है डाइएंथस एंड प्राइमोस, और बेसल का एग्जाम्पल है सनफ्लावर एंड मैरीगोल्ड। थैंक यू।